आँख बंद करो। बस 20 सेकंड तक आँख बंद करके रखना। हाँ, खोलो, बंद करो। जितना खोलोगे बंद करोगे उतना पूरा पानी निकलेगा। खोलो, बंद करो, बंद करते रहो। हाँ, ये पंखा के पास में, पंखे की तरफ वो करोगे जल्दी ठंडा हो जाएगा। ऊपर, सर ऊपर करो। अब थोड़ा थोड़ा ठंडा होने लगा ना। हाँ हाँ, पंखे से जल्दी ठंडा हो जाता है। चेक कर लेता हूँ मैं। ठीक है। आया कुछ क्लियर। फर्क? हाँ क्लियर। क्लियर हुआ? हाँ, अब तो ऐसे हम देख करके ऐसे ही पढ़ सकते हैं। क्लियर। तो ऐसे क्लियर हो जाता है। धीरे धीरे। हाँ। अदा यूकेलिप्टस ऑर्गेनिक ऑयल का निरंतर इस्तेमाल आपके आंखों की रोशनी बढ़ाता है, आंखों से धुंधलापन हमेशा के लिए खत्म करता है, आंखों में जलन, आंखों में होने वाली खुजली, आंखों का लाल होना और आंखों के दर्द से अदा यूकेलिप्टस ऑर्गेनिक ऑयल हमेशा के लिए राहत दिलाता है। अगर आप अस्थमा, साइनस और माइग्रेन के पेशेंट हैं, तो ये मान लीजिए अदा यूकेलिप्टस ऑर्गेनिक ऑयल आपके लिए कुदरत का एक बेशकीमत तोहफा है, जिसके इस्तेमाल से आप हमेशा हमेशा के लिए ठीक हो जाओगे। इसका इस्तेमाल बहुत आसान है। अस्थमा और माइग्रेन के मरीज अदा यूकेलिप्टस ऑर्गेनिक ऑयल के 15 से 16 बूंदे गर्म पानी में डालकर उसकी भाप ले। निरंतर 40 दिनों तक ऐसा करने से आपका अस्थमा, आपका माइग्रेन और साइनस सर दर्द से आपको हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। तो देर किस बात की, अभी ऑर्डर करें। आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं।